तो कुछ दिन पहले दो इमरजेंसी लाइट लेके आया था। दोनों में से ये बड़ा है तो चलो इसे खोल के देखते हैं। तो इसके अंदर एक बड़ा सा लीड एसिड बैटरी लगा हुआ है, एक रोटरी स्विच लगा हुआ है और ऊपर एलईडी। तो इन सब को मैं खोल के बाहर निकाल लेता हूँ और इसकी बॉडी को मैं धो के साफ कर लूंगा। अब चेक करते हैं बैटरी को। तो इसकी सभी वायर को मैं हटा लेता हूँ। तो इसकी वोल्ट चेक करता हूँ तो 2.9 दिखा रहा है, तो इसे मैं चार्जिंग पे लगा के छोड़ दूंगा। अब एलईडी को चेक करके देखते हैं। तो एलईडी तो अच्छे से जल रहा है और बैटरी भी यहाँ पे चार्ज हो गया है। तो चलो इसे निकाल लेता हूँ और इससे भी एलईडी को जला के देखते हैं। तो बैटरी भी ठीक है, बस बैकअप पहले से कम देगा और अगले वीडियो में इसे ठीक